नांदेड येथे एक्सपायर झालेल्या औषधीच्या बाटलीवरील जुने लेबल काढून त्यावर नवीन लेबल चिटकवण्याचा गोरखधंदा चालू होता यात प्रामुख्याने लहान मुलांना दिल्या जाणाऱ्या औषधींचाही समावेश होता औषधी ही मोठ्या मोठ्या रोगांना बरे करते म्हणजेच एखाद्याचा जीव हा औषधीमुळे वाचतो आपण डॉक्टरांना दुसरा देवच मानतो आणि त्यांचे दैवशस्त्र म्हणजे औषध असं म्हणता येईल पण नांदेड शहरात काही पैशांसाठी लोकांच्या जीवाशी खेळ खेळला जातोय नांदेड शहरात एम या गजबतच्या ठिकाणी क्रिशमेट फार्मसी आहे या भागात फक्त ठोक विक्री औषधीसाठीच परवानगी देण्यात आली होती पण इथे मुदत बाह्य म्हणजेच एक्सपायरी औषधांच्या बाटलींवर लेबल काढून त्यावर मुदतवाढीचे लेबल चिटकवले जाते फेनि एस हे औषध लहान मुले गर्भवती स्त्री व रक्त कमी असलेल्या महिलांना रक्त वाढीसाठी दिले जाते म्हणजेच आपण मेडिकल मधून कोणतेही औषधी घेताना त्यावर पहिले एक्सपायर डेट बघतो पण जर त्याचे बदलले असेल तर औषध योग्य अयोग्य हे निर्णय घेणं कठीणच होतं हा सर्व गोरखधंदा क्रिशमेट फार्माच्या नांदेड येथील गोडाऊन मध्ये चालत होता चार डिसेंबर दोन हजार पंधरालाच लाच या गोडाऊन वर पोलिसांनी छापा मारला परंतु यावर कोणतीही दंडात्मक कारवाई केली गेली नव्हती उत्तराखंड राज्यातून आलेल्या एस फार्मा या कंपनीच्या लेबल, लेबल बदलण्याचा हा गोरखधंदा फार पूर्वीपासून सुरू होता लक्ष्मण रेवनार हे क्रिशमेट मार्केटिंग कंपनी चालवतात या प्रकरणातील आरोपी फरार असून पोलिस त्यांचा अजूनही शोध घेत आहे पण हा सर्व प्रकार पाहता आता औषधाच विष झालंय असं म्हणावं लागेल मग सामान्य जनतेने आरोग्यासाठी कोणावर विश्वास ठेवावा हा गंभीर प्रश्न आता निर्माण झाला आहे नहीं अभी क्या है देखो यहाँ लगभग अपनी नांदेड़ शहर में जिले में लगभग एक चौदह सौ के आसपास दुकाने हैं और कुछ ढाई सौ के आसपास होलसेल के है तो इतने दुकानों पे अभी खोज भी जो करेंगे अब तो इतने जल्दी में वो मिलने वाला नहीं है वो मैटर और अभी पुलिस जब उसको कोर्ट करेगी और उसमें जो भी कुछ सामने आएगा तो उसके बाद ही हम ये कार्रवाई कर सकते हैं क्योंकि अपने पास जो है अपने पास एक आदमी है ड्रग इंस्पेक्टर जो भी पूरे जिले के लिए खाली एक ड्रग इंस्पेक्टर है तो इस तरीके से अगर ढूंढेंगे तो उसमें बहुत सारा समय चला जाएगा और अगर उनसे कोई इन्फॉर्मेशन प्राप्त तो होती है फिर भी हम जो जो हमारे रूटीन इंस्पेक्शन है उसमें तो हम जांच करेंगे इसमें पुलिस को मालूम मिल गई कि दवाई को लेबल वगैरह लगा रहे हैं ऐसा मालूम मिलाने से वहां पर हमारे पुलिस भी इन्फॉर्मेशन को बतमीदार की तरफ से मिल गई और वहां पर जाने के बाद आ, कुछ संशय ऐसा लगा और दवाई के सिलसिले में मैटर रहने से हमने फिर ड्रग इंस्पेक्टर इनको इतलाह की और वो यहाँ पर अवेलेबल नहीं हो सके तो सात तारीख को यहाँ पर अवेलेबल हो गए और उनके तरफ से हमने पंच पंचनामा किए और उन्होंने सब अपना जो जो मुद्दे माल है वहाँ का जो मिला है जो चीज वो सब जब्त कर ली और नए सहायक को उन्होंने टेस्टिंग के लिए भेज दिए और उसमें जो भी उन्हें उनको जो प्रोसीजर करना था उसके बाद उन्होंने फिर आके यहाँ पर कंप्लेंट दी और तो उसकी तरफ से हमने गुना दाखिल करके उनमें आगे की तरफ चालू मामला कब दर मामला कब हुआ था और दर्ज कब हुआ सर मामला दस तारीख को दो दिन पहले हुआ दस तारीख दस बारह दो पंद्रह को दाखिल हुआ आरोपी को पकड़ा गया सर आरोपी उसने इंट्री बिल ले लिया है ऐसा सुनने में आया अब तक हमारे पास कागज पत्र आए नहीं आरोपी फरार है